हेलो दोस्तों, अगर आपको खांसी है या फिर आपके घर में बच्चे हैं, बच्चे को खांसी है, बड़े बुजुर्ग हैं उनको खांसी है और ऐसे में आप खांसी को ठीक करना चाहते हो और कोई ऐसा मेडिसिन देना चाहते हो, ऐसा सिरप देना चाहते हो जो कोई साइड इफेक्ट ना हो, साइड इफेक्ट कम हो, तो आज मैं आपके लिए खांसी को ठीक करने के लिए कूका सिरप के फायदे के बारे में बताएंगे, जो कि संपूर्ण आयुर्वेदिक है, जड़ी बूटियों के मिश्रण से बनाया गया यह सिरप है जो देने से खांसी ठीक हो जाता है। किसी भी प्रकार की खांसी क्यों ना हो, छाती में घरघराहट वाली खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी हो, बच्चे बड़े सबको दे सकते हैं ये कूका सिरप। यहाँ सिरप देने से तुरंत आपके खांसी में फर्क मिलना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।